ये देखो कितना बड़ा मेरे पास आज तो बहुत बड़ा डंपर है, ट्रक है, ऑरेंज कलर और ब्लू कलर और ग्रीन कलर भी है, 6 व्हील्स चक्का। ओ नो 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 नो, ओए ये तो पलट गया। ओए वाओ, ये फिर से वापस आ गया, फिर से गया। ओए ये क्या हो गया, डंपर ट्रक। ओ देखो ये डोरेमोन ट्रैक्टर पे बैठा हुआ है। ओए ये ढोल बजाने लगा। ओ चलो चलो चलो, नो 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 नो, कितना प्यारा मेरा डोरेमोन ढोल बजा रहा है। और ट्रैक्टर भी है मेरा ट्रैक्टर। चलो ओए ये देखो ट्रैक्टर को ये क्या हो गया। ओ नो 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 नो, फिर से गया। ओए ये फिर से आता और जाता है। और ये देखो मेरे जेसीबी। ओ यो नो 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 नो, ये क्या कर दिया जेसीबी ने। ओए डोरेमोन को तो नीचे गिरा दिया गाइस। देखो इस जेसीबी का दिमाग खराब हो गया है। जेसीबी तुम पगला गए हो क्या। ओए जेसीबी ने धक्का मार दिया, सबको नीचे गिरा दिया। ओ ये देखो जंगल में कौन है, ये तो हमारा प्यारा सा बेबी बैठा हुआ है जंगल में। वाह इसका तो चेयर भी जंगल में है। ओए ये तो जंगल का राजा बनने वाला है। चलो ये देखो ये क्या है। ओ ए फॉर एप्पल। चलो बेबी को हम एप्पल ला कर देंगे और बाद में ये खाएगा, जंगल से तोड़ के लाएंगे बेबी को। चलो और देखो यहाँ पे ओ बॉल है, बेबी को हम बॉल भी देंगे खेलने के लिए, बी फॉर बॉल। और बस भी है। वाओ ये देखो कितना प्यारा बस है, बी फॉर बस। और देखते हैं गाइस यहाँ पे हमें क्या सब मिलता है। ओए ये देखो, ओए ये इसका तो टांग ऊपर में है। ओए ये ट्रक का टांग ऊपर में था, 6 टांग है इसमें। ओए वाओ, चलो टांग वाले उधर रख देते हैं इसको। और देखो यहाँ पे ओ ये 3 टांग्स वाला, ओए 3 व्हीलर्स। ओ ये तो इंजन है हमारा, ये तो लग रहा है ओए सीएनजी ऑटो रिक्शा। ये तो बॉडी है और इंजन दोनों अलग अलग था। चलो हम इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। और देखो यहाँ पे ओ ये जेसीबी, ये भी जंगल में क्या कर रहा है, तुमको तो मिट्टी खुदाई करना चाहिए। चलो मिट्टी खुदाई करना। ओए निकलो यहाँ से, चलो चलो। ओए चलो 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 गाइज। ओए देखो मेरे पास कितना प्यारा जेसीबी मिल गया। तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को लाइक भी कर दो। देखो गाइज ओए चलो हम इस बेबी को इसमें कार्टून में दो। ये देखो सब कितना जल्दी इसमें आ गया। ओए और देखो ये हम जेसीबी को यहाँ से पुई कराते हैं। चलो चलो चलो, पुम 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 पुम। जेसीबी जंगल में जाके गिर गया, ये जेसीबी का एक्सीडेंट हो गया। और इस बस का भी हम एक्सीडेंट कराते हैं। चलो बस चलो चलो चलो, बूम। वाह और देखो ये ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर। ओए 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 कितना तेज में गया ट्रैक्टर। ओए इतना तेज ट्रैक्टर चलता है क्या। ओए और ये देखो ट्रक। वाह इस गन को हम इस ट्रक में लोडिंग कर देते हैं गाइज। देखो और एक और गन है मेरे पास, 2 गन है। चलो इस गन को भी हम यहाँ पे अभी लोडिंग करेंगे। और ट्रक वाले को लेके जाओ, इसको जाओ जंगल में दे देना, मेरी बेबी को दे देना, जंगली जानवर से बचेगा। चलो चलो जाओ लेके जाओ। चलो चलो हाँ ये चलो चलो चलो, बूम बूम। ओए ये तो पलटी खा गया, ट्रक का एक्सीडेंट हो गया। अभी ट्रक को बचाना पड़ेगा। यहाँ पे देखो 3 व्हीलर्स, ये इंजन कहाँ जा रहा है। चलो चलो नो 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 नो, ओ नो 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 नो। वाओ ओ वाओ, ओ यहाँ पे सी मिला और C4 कार भी मिल गया। वाओ कितना प्यारा कार है, पिंक कलर। और देखो एक बेबी है, इसका हेयर देखो। ओए ये किस कलर में हेयर है इसका, ये तो ब्लू कलर का हेयर लगाई हुई है। और यहाँ पे मुझे क्या मिला, ओ येलो कलर में क्या मिल रहा है। वाओ ओए ये तो हमारे पास ओए डक है। ये तो डक, डी फॉर डक, कमल नहीं है गाइज, ये डक है, डक। ओए चलो हम इस डक को भी इस बेबी के पास और इस कार के पास रख देते हैं। चलो और देखो और क्या है ये। ओए ये तो छोटा छोटा बाइक था और इसको हम बाइक के पास रख देते हैं, कार को रख देते हैं बाइक के पास। तो गाइज इसी तरह के वीडियो और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर